हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। ये देखो यहाँ पर कितने सारे टॉयज हैं। ओ वाओ, ये देखो डंप ट्रक, ओ मिनी ट्रैक्टर। ओ वाओ गाइस, ये देखो ये क्या है। ओ नो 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 गाइस, ये तो मुझे आर्मी का ट्रक लग रहा है। ओ वाओ गाइस, चलो जल्दी से इसको पानी की टंकी के पास लेकर चलते हैं और इसको जल्दी से क्लीन करते हैं गाइस। ओ वाओ देखो गाइस, हम पानी की टंकी के पास आ चुके हैं और यहाँ पर अब इसको जल्दी से क्लीन करते हैं गाइस। हो वाह, ओह वाओ, ये देखो इसका कितना प्यारा कलर है, ग्रीन कलर। ओह वाकई ये तो आर्मी का ट्रक है। वाह गाइस, ये देखो कितना कितना ब्यूटीफुल है। वाओ, चलो यहाँ पर इसको साइड पे रख देते हैं और देखते हैं और वहाँ पे कितने सारे टॉयज हैं और सबको जो है तो यहाँ पे लाकर क्लीन करेंगे गाइस। वाओ, ओ हो, ये देखो। वाओ, ब्लू कलर में ये कौन सी कार है। वाह, ये तो रेसिंग कार है। ओह वाह गाइस, चलो जल्दी से चलते हैं और इसको भी क्लीन करते हैं गाइस। वाह, जल्दी चलो जल्दी चलो। ओह वाह गाइस, ये देखो हम पानी के पास पहुंच गए और अभी जल्दी से इसको क्लीन करते हैं गाइस। और जल्दी से गाइस इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो और ताकि तुम्हारे पास इस तरह की वीडियोस और भी आ सकें गाइस। प्लीज़ जल्दी से लाइक भी करो और सब्सक्राइब भी करो। वाह गाइस, ये देखो ब्लू कलर में कितनी क्यूट कार है। चलो जल्दी से इसको यहाँ पर रख देते हैं गाइस और देखते हैं और कितने सारे टॉयज हैं यहाँ पर। वाह, चलो। ओ नो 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 नो, वाह गाइस, ये देखो। अरे वाह, अरे वाह, ये तो कंक्रीट मिक्सर है। ओ ये यहाँ पर क्या कर रहा है गाइस। ओ ये तो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया गाइस। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं। चलो जल्दी चलो जल्दी चलो पानी के पास, पानी की टंकी के पास। ये गाइस देखो हम पहुँच गए हैं और अभी इसको क्लीन करते हैं और देखते हैं कि ये कैसा लगेगा क्लीन करने के बाद। वाह गाइस, ओह वाओ, ओहो वाह गाइस, ये देखो कितना ज़्यादा साफ़ हो गया ये अभी। वाओ, ओहो, ये देखो वाइट कलर में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये कंक्रीट मिक्सर। वाओ, चलो जल्दी से इसको यहाँ पे साइड पे रखते हैं और वहाँ पर देखते हैं और कितने सारे टॉयज हैं। चलो तुम यहाँ पर आराम करो अभी। चलो शाबाश। ओ गाइस, ये देखो। ओह वाओ, ये देखो गाइस रेड कलर में ये एक और रेसिंग कार हमें यहाँ से मिल गई है। वाओ, चलो जल्दी से इसको भी क्लीन करते हैं गाइस। ओह वाओ, ये देखो गाइस, चलो चलो जल्दी चलो, जल्दी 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 चलो। वाओ हो, हम पानी की टंकी के पास पहुँचने लगे हैं। वाओ गाइस, ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो क्या होने लगा अभी। ओह वाओ, हो, ये देखो कितनी अभी क्यूट लग रही है गाइस। वाह, ये देखो रेड कलर और वाइट कलर भी है इसमें। वाह, चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं साइड पे। ये यहाँ पर तुम ठहर जाओ दूसरी कार के साथ और देखते हैं हम पीछे जाके और कितने सारे मट्टी में टॉयज हैं। वाह गाइस, ओ नो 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 गाइस, ये देखो मिनी ट्रैक्टर। ओ ये कैसा हो गया है गाइस। चलो जल्दी से इसको धोते हैं चल के। वाह, जल्दी चलो ट्रैक्टर, जल्दी जल्दी चलो। ओ ये देखो पानी के पास आ चुके हैं हम गाइस। अभी इसको धोते हैं यहाँ पर। वाह हो, ये देखो कितना क्यूट लग रहा है। ओह वाह, ये तो 3 कलर्स में है। ओहो, कौन सा कलर है इसमें। वाह, ब्लू, रेड और येलो कलर में ये मिनी ट्रैक्टर कितना शानदार लग रहा है गाइस। चलो जल्दी से इसको यहाँ पे रखते हैं साइड पे। वहाँ पर बहुत सारे टॉयज हैं मुझे लग रहा है गाइस। आज हमारे पास बहुत सारे टॉयज होने वाले हैं। तो जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो प्लीज़। और जो है तो ये देखो क्या है। वाह, ये तो कोई, ओह ये तो हॉर्स यानी घोड़ा। वाह, चलो जल्दी से इसकी हेल्प करते हैं और जल्दी से इसको धोते हैं। ओह हो, ये बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। नो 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 नो, चलो यहाँ पे। वाह गाइस, ये देखो अब हम इसको धोने लगे हैं गाइस। चलो जल्दी से इसको क्लीन करके देखते हैं कि ये कैसा लगता है गाइस। ओह वाह, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है गाइस। वाह अमेजिंग। तो चलो जल्दी से इसको यहाँ पे रख देते हैं साइड पे। चलो तुम यहाँ पे ठहरो, यहाँ पे ठहर जाओ ठहर जाओ ठहर जाओ। ओ चलो दूसरी तरह रख देते हैं, ऐसे करके रख देते हैं यहाँ पर। तो चलो और देखते हैं कि कितने सारे टॉयज हैं यहाँ पर। वाह गाइस, हो वाह, एक और मिनी कार। ओ ये क्या। वाह गाइस, ये तो मुझे कोई पुलिस की कार लग रही है। चलो जल्दी से देखते हैं इसको कि ये क्या चीज़ है। वाह गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा गंदी हो गई है गाइस। चलो जल्दी से यहाँ पर इसको क्लीन करते हैं और देखते हैं। मुझे तो लग रहा है कि ये पुलिस कार है गाइस। चलो जल्दी से इसको जल्दी से धोते हैं और देखते हैं। ओह वाह गाइस,
ये तो वाकई में पुलिस कार है, ये देखो। वाह, इसके ऊपर ये लिखा भी हुआ है सिटी पुलिस। वाह, ओहो, ये तो बहुत नाइस है। चलो जल्दी से इसको साइड पर रख देते हैं और देखते हैं कि वहाँ पर और कितने सारे टायर्स हैं। और इस चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब करो प्लीज़, जल्दी से सब्सक्राइब करो इस चैनल को। वाह गाइस, ये देखो, ओ हो, वाह, ये कितना क्यूट है। ओ रैबिट, ओ नो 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 नो, ये कितना ज़्यादा गंदा हो गया गाइस। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं। वाह, चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। अरे ये देखो कितना क्यूट लग रहा है चलते हुए। वाह गाइस, चलो अभी इसको पानी में डालते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह का हो जाएगा। अभी देखो ये कितना ज़्यादा साफ नज़र आ रहा है। वाह, हो गाइस, इसकी आईज़ को देखो। वाह, कितनी प्यारी है, रेड कलर की। और देखो वाइट कलर में ये रैबिट कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। चलो इसको यहाँ पे ठहरा देते हैं। और अभी और बहुत सारे टॉयज़ देखो यहाँ पर पड़े हुए हैं। चलो जल्दी से इनकी हेल्प करते हैं। ओ नो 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 नो, ओ ये तो बहुत ख़तरनाक सी चीज़ है गाइस। ये क्या है? अरे ये तो मुझे मगरमच्छ लग रहा है। ओ नो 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 नो, ओ चलो जल्दी से इसकी हेल्प करते हैं और जल्दी से इसको क्लीन करके देखते हैं कि ये किस तरह का दिखाई देता है गाइस। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं। ओ वाह, ये देखो पानी में कैसे खेल रहा है। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से नज़र आता है। ओ वाह गाइस, ये देखो ये किस कलर में है। ओ वाह, येलो कलर में। इसकी आंखों को देखो, वो भी येलो है। वाह, तो चलो जल्दी से इसको यहाँ पे रख देते हैं, बिल्कुल यहाँ पे रैबिट के पास। और चलो देखते हैं यहाँ पर और कितनी सारी चीज़ें हैं। ओ वाह, ओ नो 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 नो, ये स्कूल बस यहाँ पे क्या कर रही है? ओ वाह गाइस, ओ ये कितनी ज़्यादा गंदी हो चुकी है। चलो जल्दी से इसको क्लीन करते हैं। वाह गाइस, ये देखो कितनी प्यारी लग रही है। और गाइस इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो प्लीज़। ओ गाइस ये देखो, ओ नो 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 नो, ये क्या? वाह, ये तो ब्लू कलर में कितनी क्यूट है। वाह, ये देखो स्कूल बस। तुम लोग भी स्कूल जाते होंगे इस बस पे, है ना? और जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो। और ये देखो स्कूल बस अब यहाँ पे हम रख देते हैं साइड पर। ये यहाँ पे रख देते हैं मगरमच्छ के साथ। और यहाँ पर आ जाओ। अब देखते हैं गाइस यहाँ पर और कितने सारे टॉयज हैं। अरे ये क्या चीज़ है गाइस? ओ वाह गाइस, ये देखो, ओहो, अरे ये तो कितना ज़्यादा क्यूट है। चलो जल्दी से इसको धोकर देखते हैं गाइस। जल्दी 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 चलो, जल्दी चलो मैन, है मैन, जल्दी गो गो गो, लेट्स गो। वाह गाइस, ये देखो यहाँ पर हम इसको क्लीन करेंगे और अभी देखते हैं कि ये किस तरह का नज़र आता है। ओह वाह गाइस, ये देखो, ये तो ब्लू कलर में कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है। वाह वाह, हो जल्दी से इसका नाम भी कमेंट में मुझे बताओ कि इसका क्या नाम है। वाह गाइस, ये देखो कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है। हो, और अब देखो ये साफ़ होकर कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। चलो जल्दी से इसको यहाँ पर कहीं पे ठहरा देते हैं और चलते हैं दूसरे टॉयज़ की तरफ। यहाँ पर इसको, अरे यहाँ पर लेट जाओ, आराम करो थोड़ी देर, हम अभी आते हैं वापस। ओ वाह गाइस, ओ नो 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 नो, ओ गाइस ये तो मुझे कोई शेर लग रहा है। ओ वाह, चलो जल्दी से इसको ले चलते हैं और इसको भी धोते हैं। देखो इसका क्या हाल बन गया अभी। जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। ओ वाह गाइस, ये देखो, अब हम इसको जल्दी से क्लीन करते हैं गाइस। वाह, ओ वाह गाइस, ये देखो येलो कलर में। अरे ये शेर नहीं है, ये तो चीता है। ओह वाह, ये बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहा है। वाह गाइस, चलो जल्दी से इसको यहाँ पे रख देते हैं साइड पे। ये यहाँ पर आ गया, यहाँ पर ठहर जाओ तुम, शाबाश। वाह गाइस, ये देखो कितने सारे टॉयज हमने जो है तो मिट्टी से निकाल लिए हैं। अभी और भी बहुत सारे हैं। चलो जल्दी से देखते हैं कि और कितने टॉयज हैं गाइस। ओह जेसीबी क्रेन, वाह, ये देखो ये यहाँ पे क्या कर रही है मिट्टी में। चलो जल्दी से इसकी हेल्प करते हैं। वाह जेसीबी, ये तो मेरी फेवरेट है। चलो जल्दी चलो जल्दी चलो और जल्दी से इसको देखते हैं, साफ़ करते हैं। वाह, ये देखो पानी की टंकी के पास पहुंच गई है और अभी जल्दी से इसको क्लीन करते हैं गाइस हम। वाह, ये देखो जेसीबी कितना ज़्यादा ये प्यारी लग रही है अभी क्रेन। वाह, ओहो, चलो चलो अब चलो बस करो। वाह, ये देखो कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है जेसीबी। अब उस साइड पे बहुत ज़्यादा टॉयज़ हैं, हम इस साइड पे इसको रख लेते हैं और देखते हैं कि और कितने सारे टॉयज़ हैं हमारे इस मिट्टी में पड़े हुए हैं गाइस। अरे वाह, ये देखो डंप ट्रक, हो चलो डंप ट्रक, अब तुम्हारी बारी आ चुकी है। पानी में चलो और जल्दी से वहाँ पे
जो है तुम्हें क्लीन करके देखते हैं कि तुम कैसे लगोगे। वाह, चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी, आराम से। ओह वाह वाह गाइस, ये देखो अब यहाँ पर हम इसको क्लीन करेंगे और देखेंगे कि ये कितना ज़्यादा क्यूट लगेगा। ओह, इसके अंदर तो पानी बहुत ज़्यादा चला गया है गाइस। वाह, ये देखो रेड कलर में डंप ट्रक कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है गाइस। वाह हो। चलो अब इसको यहाँ पे रख देते हैं बिल्कुल जेसीबी क्रेन के बिल्कुल यहाँ पीछे, और देखते हैं कि वहाँ पर और कितने सारे टाइज हैं गाइस। ओह वाह, ये देखो एक और जेसीबी। वाह गाइस, ये कितना छोटा सा क्यूट सा जेसीबी है। चलो जल्दी से इसकी हेल्प करते हैं गाइस। वाह, जल्दी चलो जल्दी। चलो गाइस जल्दी से इसको ले चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर और क्या क्या चीज़ें हैं। वाह गाइस, ये देखो पानी में पहुँच गया है जेसीबी, और अभी इसको जो है तो हम, वाह ओहो, ये देखो येलो कलर में जेसीबी कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। वाह हो। चलो अब इसको यहाँ पे रख देते हैं साइड पे, और देखते हैं कि वहाँ पर और कितने और टाइज हैं ताकि उन सब की हम मदद कर सकें। वाह, डंप ट्रक के बिल्कुल बराबर पीछे आ गया ये जेसीबी। अब चलते हैं गाइस। ओह, ये क्या, एक और मगरमच्छ हमें यहाँ से मिल गया गाइस। वाह, ये लगता है कि दूसरे वाले का भाई है। वाह, चलो जल्दी से इसकी भी हेल्प करते हैं। वाह गाइस, ये देखो वो कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है चलते हुए। ओहो, चलो जल्दी से यहाँ पे इसको क्लीन करके देखते हैं। ओह, ये देखो पानी में कितना प्यारा लग रहा है, और देखो खेल रहा है पानी में। ओह वाह, ये देखो वाइट कलर में। ओह, ये मगरमच्छ तो बहुत ज़्यादा क्यूट है। ओह वाह, चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं, ये इस साइड पे। ये देखो गाइस, एक यहाँ पर है और दूसरा देखो ये यहाँ पर पड़ा हुआ है। वाह, दोनों कितने ज़्यादा क्यूट हैं। और चलो यहाँ पे, अरे स्पाइडरमैन तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। ओह, ये देखो इसकी क्या हालत बन गई है। चलो जल्दी से इसकी हेल्प करते हैं। ओह जल्दी चलो स्पाइडरमैन, जल्दी चलो, तुम्हें बहुत ज़रूरत है। ओह, ये देखो पानी में आ गया स्पाइडरमैन, और अभी हम इसको क्लीन करते हैं गाइस। ओह वाह, ये देखो कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। चलो जल्दी से अभी अपनी तरफ यहाँ पे हम इसको ठहरा देते हैं। ये इधर आ जाओ, यहाँ पे तुम आराम करो। और गाइस अभी और भी मिट्टी में लग रहा है कि टाइल्स और भी हैं। ओह वाह, ये देखो। ओह, ये तो मुझे स्पोर्ट कार, वाह वही है ये रेसिंग कार। ओह वाह गाइस, चलो जल्दी से इसकी भी हेल्प करते हैं। चलो जल्दी। ओह, ये कितनी ज़्यादा तेज़ है। ओह, जल्दी आओ यहाँ पर, और जल्दी से तुम्हें क्लीन करके देखते हैं कि तुम्हारा कलर। ओह वाह गाइस, इसका कलर देखो, ग्रीन कलर। वाह, ये मेरा फेवरेट कलर है गाइस। आप भी बताओ कमेंट में कि आपका कौन सा कलर जो है तो फेवरेट है, और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो। ये देखो कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है ये कार। जल्दी से चलो इसको यहाँ पे ठहरा देते हैं। और ये देखो गाइस कितने ज़्यादा टाइज हो गए हैं यहाँ पर। वाह गाइस, ये देखो सबसे पहले हमने, ओह ये देखो रैबिट, और वाह वो देखो स्पाइडरमैन। वाह, ये कितने सारे टाइज हमने निकाले हैं मिट्टी में से। ओह वाह, ये देखो दोनों अब यहाँ पे कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। ओह, इसके बराबर पीछे देखो। ओह वाह, ये देखो चीता, और उसके बराबर पीछे देखो घोड़ा, कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है गाइस। वाह, ये देखो पुलिस कार कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है। ओह वाह, मिनी ट्रैक्टर को भी देखो। ओह, ये देखो स्पोर्ट कार, और देखो उसके बराबर पीछे कंक्रीट मिक्सर। वाह, ये कितने ज़्यादा क्यूट है। और जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो प्लीज़। ओह, ये देखो आर्मी वाला वो ट्रक, और ये देखो जेसीबी कितना ज़्यादा क्यूट है। जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करो गाइस, ताकि मैं तुम्हारे लिए और भी इस तरह की मज़े की वीडियोस जो है तो क्रिएट कर सकूं। वाह, ये देखो एक और जेसीबी। वाह गाइस, ये देखो, अरे ये क्या, स्कूल बस। ओह वाह, ये देखो मेरे फेवरेट कलर में कार कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है। गाइस ये देखो कितने सारे टाइज हो गए हमारे पास। जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।